الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ وَقَالَ تَعَالَى وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى وَأَقِمْنَ الصَّلَاةَ وَآتِينَ الزَّكَاةَ وَأَطِعْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ لا يؤمن احدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به او كما قال عليه الصلاه والسلام معزز دینی ماؤں اور بہنوں اللہ تعالی کا بہت بڑا فضل اور اس کا احسان ہے اللہ تعالیٰ نے اس پرفتن دور میں فتنوں کے زمانے میں دین کی مجلسوں میں جمع ہو کر دین کی باتوں کے سننے کے موقع اللہ تعالیٰ نے ہمیں میسر فرمائے نصیب فرمائے ورنہ آج کی اس مشغولیت کے زمانے میں ہر گھر کا ہر فرد مرد بھی عورتیں بھی بچے بھی یہاں تک کہ بوڑھے بھی دنیا اور دنیا کو سمیٹنے میں جمع کرنے میں دنیا کی آرائش زیبائش دنیا کے بنانے سنوارنے اور اپنے آپ کے بنانے اور سنوارنے میں ہر انسان دنیا میں انتھک محنت کر رہا ہے صبح سے شام اسی فکر کے اندر میں ہماری گزرتی ہے کیسے دنیا میں اچھے بنے ہمارا رنگ روپ اچھا بنے اور دنیا والوں کی نظر میں ہم اچھے دکھائی دے ایسے موقع پر ایسے وقت میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے وقت کو فارغ کر کے آرام کے وقت کو فارغ کر کے اپنے گھریلو کام کاج کو آگے پیچھے کر کے اللہ تعالیٰ نے دین کی باتیں سننے اور دین کی باتوں پر عمل کرنے کے لیے سمجھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے اپنے گھروں سے یہاں جمع فرمایا یہ محض اللہ تعالیٰ کی توفیق ہے اللہ تعالیٰ جس بندے اور بندی کے لیے خیر کا ارادہ فرماتے ہیں کچھ بھلائی دینا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کے لیے خیر کی بھلائی کی راہیں آسان کرنا چاہتے ہیں جنت کے راستے پر اپنے بندے بندیوں کو ڈالنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے اللہ تعالیٰ ایسی نیک گھڑیوں میں نیک عمل کرنے کی اللہ توفیق عطا فرماتے ہیں دین کی باتوں کا کہنا سننا قرآن یہ گواہی دیتا ہے اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ کہ قرآن اور حدیث کی بات کا کہنا سننا دین کی باتوں کا کہنا سننا یہ ایمان والوں کو نفع دیتا ہے ہمارے کہنے سننے سے پتہ نہیں کس وقت میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے ہدایت کا موقع میسر ہو ہدایت کی گھڑی مقدر ہو اور اللہ تعالیٰ دین کی بات کو ہماری ہدایت دین کی بات کے سننے کو ہماری ہدایت کے
हासिल होने का और ज़िंदगियों के बदलने का और अल्लाह की प्यारी बंदी बनने का अल्लाह ताला इसको ज़रिया बना दे। कहने वालों ने कहा है, रहमत हक बहानामी जोयद, बहानमी जोयद, अल्लाह की रहमत तो बहाना ढूंढती है, बहुत ज़्यादा ये तलाश नहीं किया जाता, बल्कि अल्लाह की रहमत बहाना ढूंढती है। पता नहीं किस वक्त में, किस अंदाज से, किस वक्त में कोई बात कही जा रही हो, लेकिन अल्लाह ताला ने हिदायत की घड़ी मुकद्दर रखी होती है और अल्लाह ताला उस वक्त में अपने बंदे बंदियों के लिए दुनिया और आखरत में बनने, संवरने, पनपने, चमकने और दुनिया और आखरत की कामयाबी हासिल होने का अल्लाह ज़रिया बना देते हैं। एक मस्जिद में एक जमात गई, जमात वालों ने मस्जिद में बयान किया, गश किया, बयान किया, तश्कील की। तश्कील करने के बाद मस्जिद के नमाजियों को अपनी मस्जिद में काम करने के मुतालिक हिदायत दी, भाई अपनी मस्जिद में गश करो, दूसरी मस्जिद में जाकर दूसरा गश करो, रोज़ाना अपनी मस्जिद की आबादी के लिए, अपनी मस्जिद को आमाल से आबाद करने के लिए कम से कम हर मुसलमान मस्जिद के लिए 2.5 घंटा रोज़ाना फारिग करे। और इस पर तमाम लोगों की तश्कीलें की, बताओ 2.5 घंटा कौन देगा। कुछ लोगों ने 2.5 घंटा देने का इरादा कर लिया। अच्छा भाई 2.5 घंटा नहीं दे सकते तो 1.5 घंटा कौन देगा। तो कुछ लोगों ने 1.5 घंटा इरादा कर लिया। एक आदमी बाकी बचा, उससे कहा भाई आप कितना वक्त दे सकते हैं। उसने कहा मैं 0.5 घंटा दे सकता हूँ। क्यों सिर्फ 0.5 घंटा दे सकते हो, कि मैं रात को जॉब पर, नौकरी पर जाता हूँ, रात को 12 बजे आता हूँ, तो 12 से 12:30 तक मस्जिद में 0.5 घंटा दे सकता हूँ, इससे ज़्यादा मेरे पास वक्त नहीं है, फिर मेरे लिए आराम करने का वक्त होता। चलो भाई ठीक, रात के 12 बजे मस्जिद में आया, मस्जिद में कोई भी नहीं है, मस्जिद में आकर वुजू किया, 2 रकात नमाज पढ़ी। उसने सोचा मैं क्या करूँ, कर सकता हूँ। मस्जिद के दरवाजे से बाहर निकला, इतने में एक आदमी, एक नौजवान, मस्जिद के बाहर ही एक मकान था, उस मकान से नीचे उतरा, अपनी गाड़ी स्टार्ट की और गाड़ी रेवर्स करके रास्ते पर खड़ी की। इतने में ये आदमी पहुंच गया जिसने 0.5 घंटा फारिग किया था। उसकी गाड़ी खड़ी रखी, उस नौजवान को गाड़ी से उतरने को कहा, नौजवान गाड़ी से उतरा। अब उस वक्त में कोई लंबा चौड़ा बयान तो नहीं हो सकता, उससे ये कहा, मुलाकात की, मुलाकात करके यूँ कहा, देखो भाई कामयाबी और नाकामी अल्लाह की तरफ से होती है, दुनिया में जो कुछ होता है वो अल्लाह के चाहने से होता है, इज्जत और जिल्लत अल्लाह ने अपने कब्ज़े कुदरत में रखी है, अल्लाह ताला जो चाहता है वो करता है, दुनिया वालों के चाहने से कुछ नहीं होता, इसी में अल्लाह ने, इसके मानने में अल्लाह ने हमारी कामयाबी रखी है। ये 0.5 घंटा फारिग करने वाला इतनी बात कहकर मस्जिद में वापस चला। वो नौजवान गाड़ी रिवर्स करके चलने की तैयारी में था, उसने दोबारा अपनी गाड़ी पार्क में पार्क की और चाबी निकाल कर ऊपर अपने मकान पर चला गया। दूसरे दिन दोबारा उसकी मुलाकात हुई, भाई तुम कल गाड़ी लेकर बाहर निकले थे, फिर चलने की तैयारी में थे, मैंने आपका 2 मिनट लिया, 2 मिनट आपसे बात की और आप बगैर किसी जगह गए हुए वापस आए और अपने मकान पर चले गए, क्या बात थी। उस नौजवान ने कहा मैं अपने एजुकेशन क्लास के अंदर में पढ़ता हूँ, हर साल मैं फर्स्ट यानी अच्छे नंबरात से फर्स्ट ग्रेड के अंदर में पास होता हूँ, आज इस मर्तबा आज मेरा रिज़ल्ट आया तो किसी वजह से किसी सब्जेक्ट में मैं फेल हो गया, जिसकी वजह से मेरे दिल में बहुत नदामत हुई, बहुत पछतावा हुआ, मैं घर आया और मैंने आपघात करने का फैसला कर लिया, खुदकुशी करने का फैसला कर लिया,
रात में जब घर में सब सो गए, मैं चाबी लेकर निकला। दरवाजे पर आकर मैंने गाड़ी स्टार्ट की और रेवस करके गाड़ी लेकर मरने के इरादे से, आपघात करने के इरादे से, खुदकुशी करने के इरादे से चला, लेकिन तुम्हारी मुलाकात हो गई और तुम्हारी दो मिनट की बात में मैंने दिल में सोचा, जब कामयाबी और नाकामी अल्लाह की तरफ से है, अल्लाह ही के चाहने से सब कुछ होता है, इज्जत और जिल्लत अल्लाह के कब्जे कुदरत में है, तो मेरे मरने न मरने से क्या होगा। अगर मैं पास होता था तो अल्लाह के करने से होता था, और अगर मैं नाकाम हुआ हूँ तो अल्लाह ही के करने से नाकाम हुआ हूँ। मैंने खुदकुशी करने का फैसला टाल दिया और खुदकुशी करने से मैं बच गया, और गोया तुम्हारी इस बात ने मेरी जिंदगी को बचा दिया। मेरी माओ बहनों, एक घड़ी अल्लाह ताला ने उस बंदे की हिदायत के लिए मुकद्दर फरमाई थी। उस घड़ी में अल्लाह का कोई बंदा पहुंच गया और हिदायत की, दीन की बात उसे कह दी, और अल्लाह तबारक व ताला ने उसकी दुनिया की जिंदगी भी सवार दी और मरने के बाद की आखिरत की जिंदगी के सवरने का रास्ता और जन्नत में जाने का रास्ता अल्लाह ने उसके लिए आसान कर दिया। वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाह, दुनिया में किसी भी अमल की तौफीक का मिलना ये महज अल्लाह ही के फजलो करम से होता है। इसआदत बजोरे बाजू नेस्त, ये खुश नसीबी और ये नेकी की तौफीक का मिलना ये हमारी कुव्वते बाजू की बुनियाद पर नहीं है, हमारे माल की बुनियाद पर नहीं है, महज अल्लाह का फ़ज़ल है। अल्लाह ताला जिसे चाहते हैं अपना फ़ज़ल अता फरमाते हैं। हम अल्लाह ताला से दुआएं करने वाले बने कि अल्लाह तबारक व ताला हमेशा दीन की मजलिसों में, तालीम के हलकों में बार बार शिरकत करने की अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। जो बातें सुने इसको दिल की गहराइयों में उतारने वाले बने और अमल की नीयत से सुने। सिर्फ सुनना काफ़ी नहीं है, अगर सिर्फ सुनना महदूद रहा तो कल ये सुनना हमारे ऊपर हुज्जत बनेगा कि तुमने दीन की बातों को जानने के बावजूद दीन पर अमल क्यों नहीं किया। कल कयामत के दिन हमसे इसके बारे में सवाल किया जाएगा, इसलिए हम नियत करने वाले बने कि जो कुछ सुने उस पर अमल करने वाले बने। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने ऐसे मुजरिमों के बारे में, जिन मुजरिमों को उनके जुर्मों की और उनके गुनाहों की वजह से और उनकी बेईमानी की वजह से अल्लाह ताला मरने के बाद जहन्नम में डालेंगे, तो वो जहन्नम में जाकर यूं कहेंगे, लौ कुन्ना नस्मउ औ नअक्ल मा कुन्ना फी अस्हाबिस सईर, अगर हम दुनिया में कुरान की बातें सुनते, हदीस की बातें सुनते, उलमा की बातें सुनते, दीन की बातें सुनते तो हम और समझते तो हम जहन्नमी लोगों में से न होते। अल्लाह ताला ने सुनने की तौफीक अता फरमाई। हम नियत करने वाले बने कि जो कुछ सुने उस पर अमल करने वाले बने। इस उम्मत की शान, अल्लाह ने प्यारे नबी अलैहि सलातु वसलाम की उम्मत के बारे में यूं फरमाया है, इस उम्मत की शान तो ये है, ये उम्मत हर हाल में ये कहने वाली बने, समीअना व अतअना गुफरानक रब्बना व इलैकल मसीर, हम सुनेंगे और हम अल्लाह की बात को मानेंगे। हजरत सहाबाए किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन को अल्लाह ताला ने दीन के एतबार से आसमान के चमकते हुए सितारों की तरह बनाया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा के बारे में यूं फरमाया, अस्हाबी कन्नुजूम बिअय्यिहिम इक्तदैतुम इहतदैतुम, मेरे सहाबा आसमान के सितारों की तरह है, जैसे रात के अंधेरे में सफ़र करने वाले लोग आसमान के सितारों को देखकर अपने मंजिल की रास्ते पर पड़ जाते हैं, ऐसे ही दुनिया में फितने और फसाद और दुनिया में दज्जाल तक के जितने फितने आने वाले हैं, इन तमाम फितनों के ज़माने में जन्नत का रास्ता पाने के लिए अगर दुनिया का कोई इंसान, कोई मर्द या कोई खातून अगर सहाबाए किराम के तर्ज़ अमल के मुताबिक, सहाबाए किराम के रास्ते के मुताबिक
अपने आप को चलाएंगे तो अल्लाह ताला उनके लिए जन्नत के रास्तों को आसान फरमा देंगे। अल्लाह तबारक ताला ने सहाबाए किराम को इतना ऊंचा मकाम किस बुनियाद पर फरमाया, इसलिए कि सहाबा ने अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की बातों को सुना और सुनकर उसको माना। सहाबा फरमाते हैं, बायअना अला यदि रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला सम्ई व ताअ फिल उस्री वल युस्र फिल मनशति वल मकरही व अला असरतिन अलैना। सहाबा फरमाते हैं, हमने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैत की थी, वचन दिया था इस बात का कि हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को सुनेंगे भी और सुनकर मानेंगे भी, चाहे हमारा जी चाहे तो भी मानेंगे सुनेंगे और मानेंगे, और जी न चाहे तो भी सुनेंगे और मानेंगे, तंगी तुरशी होगी फिर भी सुनेंगे और मानेंगे, और फराखी और मालदारी होगी तो भी सुनेंगे और मानेंगे, और अगर हमारे ऊपर किसी और को तरजीह दे दी गई, मेहनत तो हमने की और मर्तबा किसी और को मिल रहा है, अगर ऐसा हुआ तो भी हम अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की बात को सुनेंगे और मानेंगे। मेरी माओ बहनों, अल्लाह ताला ने हमारी कामयाबी अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को सुनने और मानने में रखी है। मानने पर अल्लाह ताला हिदायत अता फरमाते हैं, जो मानने के लिए तैयार हो जाता है तो अल्लाह ताला उसके लिए हिदायत की राहों को खोल देते हैं। हमारे असलाफ में, हमारे बुज़ुर्गों में कई ऐसे वाकयात गुजरे हैं। फुज़ैल इब्ने अय्याज़ रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह के नेक बंदे, वलियों के सरताज है, एक ज़माना उन पर ऐसा गुजरा था जिस ज़माने में उनकी ज़िंदगी कोई अच्छी ज़िंदगी नहीं थी, अल्लाह की मर्जियात पर गुजरने वाली नहीं थी, अपने मन की चाहत पर ज़िंदगी गुजारते गुजारते डाका जनी, चोरी करना, किसी के माल को लूट लेना, खसोट लेना और माल की बुनियाद पर किसी को मार देना, ये उनका मशगला बना हुआ था। ईमान वाले थे, मुसलमान थे, लेकिन गफलत दिलों पर तारी हो चुकी थी, जैसे आज हमारे दिलों पर गफलत का पर्दा छाया हुआ है। अल्लाह ताला आफियत के साथ हमारी गफलतों को दूर फरमाए। हम लोगों को दुनिया से मरते हुए जाते देखते हैं, किसी के कान के पास बैठकर सरहाने बैठकर मरते वक्त में यासीन का ख़त्म करते हैं, किसी के मरते वक्त में उसकी आंखें अपने हाथों से बंद करते हैं, किसी के मरने के बाद उसके जबड़े को कपड़े से हम बांधते हैं, किसी के मरने के बाद उसके फैले हुए पाँव को समेटकर उसके अंगूठे पर दोरा बांध देते हैं, किसी की चूड़ियाँ तोड़ते हैं, किसी के बदन के जेवर निकालते हैं, किसी के कपड़े फाड़कर चीरकर निकालकर उसको गुसल देकर कफन की सादी चादरों में लपेटकर मर्दों के हवाले करके कब्रस्तान के हवाले कर देते हैं, लेकिन इसके बावजूद हमारे ऊपर गफलत तारी होती है। दूसरे की तो मौत देखते हैं लेकिन कभी हमें अपनी मौत याद नहीं आती कि एक दिन जैसे इसका जनाजा उठ रहा है कल मेरा जनाजा उठेगा, आज उसके बच्चे रो रहे हैं कल मेरे बच्चे रोएंगे, आज उसका घर उजड़ रहा है कल मेरा घर उजड़ेगा, उस मौत के आने से पहले पहले मैं अपनी कब्र को जन्नत का बाग बनाने की तैयारी करने वाली बन जाऊँ, मैं मौत के आने से पहले पहले अपनी ज़िंदगी को ऐसी ज़िंदगी बनाऊँ कि मेरा अल्लाह मुझे पसंद कर ले, और मेरा अल्लाह मुझे पसंद करके मेरी मौत से पहले पहले फरिश्तों को ये हुक्म दे दे, जाओ मेरी नेक बंदी के पास चले जाओ, वो मेरी वलिया बंदी है, मेरी नेक आबिदा जाहिदा बंदी है, उसका मैंने हर हाल में इम्तिहान ले लिया है, जाओ तुम उसको मेरे पास ले आओ ताकि मैं जन्नत में उसका इकराम करूं। लेकिन दुनिया की गफलत ने हमारे दिलों पर गफलत का पर्दा
छा दिया है, गफलत का पर्दा डाल दिया है, जिसके नतीजे में हमारा दिल दुनिया की तरफ, दुनिया की चमक दमक की तरफ, अपने चेहरे मोहरे को मेकअप करके अपने आप को अच्छा दुनिया के लिए अच्छा बनाने की तरफ हमारा दिल माइल हो रहा है। हमने कभी ये नहीं सोचा लंबे लंबे सजदे करके, लंबी लंबी नमाजें पढ़कर, लंबी लंबी दुआएं मांगकर और लंबी लंबे रुकू और सजदे करके मैं अल्लाह की प्यारी कैसे बन जाऊं, ज्यादा से ज्यादा अल्लाह का जिक्र करके अल्लाह का ध्यान जमाने वाली कैसी बन जाऊं, मैं ज्यादा से ज्यादा कुरान की तिलावत करके अल्लाह से बातें करने वाली कैसी बन जाऊं। फ़ज़ैल इब्ने अय्याज़ रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी कुछ गफलत में गुज़र रही थी। एक मौके पर रात का वक्त था, किसी घर में डाका डालने के लिए गए। डाका डालने के लिए घर की दीवार पर रस्सा डाला, रस्सा फेंका ताकि उस रस्से के ज़रिए से ऊपर चढ़ा जाए। रस्सा फेंककर ऊपर चढ़ रहे थे कि घर में से क़ुरान की तिलावत की आवाज़ आई। अल्लाह ताला हमारे घरों में भी कुरान की तिलावत को जिंदा करने वाला बनाए। मेरी माओ बहनों, माफ़ करना, आज हमारे घर फिल्म के अड्डे बनते जा रहे हैं। बड़े बड़े मोबाइलों ने पता नहीं हमारे घरों को कैसी कैसी फहश चीज़ों के देखने पर और कैसे कैसे गंदे गीत के गाने पर और गंदी गंदी म्यूज़िक के सुनने का हमारे बच्चों को आदि बना दिया। हमने ये नहीं देखा कि ये मोबाइल, बड़ा मोबाइल, इसके अंदर में दज्जाली फितना है, ये मेरी औलाद की ज़िंदगी को ख़राब कर देगा। इस मोबाइल के जरिए से ये औलाद कल पंचायत में तो मेरी कहलाएगी, ये उस माँ की औलाद है, ये उस बाप की औलाद है, मेरे घर में रहते हुए मेरे घर में सोएगी, मेरे घर का खाना खाएगी, लेकिन उसका चाल चलन मेरा नहीं होगा, मैं जैसा बनाना चाहूंगी वैसा नहीं बनेगी, वो मेरी औलाद वैसे बनेगी जैसा मोबाइल चाहता है, जैसा मोबाइल के जरिए से यहूदी चाहते हैं, जैसा मोबाइल के जरिए से ईसाई मिशनरियां चाहती है, मेरी औलाद मेरे घर में रहते हुए वैसे बनेगी। अल्लाह हमें माफ़ फरमाए, एक ज़माने में अगरचे जहालत का ज़माना था, हमारे बड़े बूढ़े इतना ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, लेकिन जो कुछ पढ़े लिखे थे घरों में सुबह सवेरे यासीन शरीफ के तिलावत की आवाज़ें आती थी, घरों में से अल्लाह अल्लाह की सदाओं की आवाज़ें आती थी। आज वो आवाज़ें मफकूद हो गई और फजर की वक्त में हम देखते हैं तो गोया हमारा पूरा गांव कब्रिस्तान की तरह छाया हुआ है, और फजर के वक्त में क्या बड़े और क्या छोटे, क्या मर्द और क्या औरतें, सब के सब गफलत की नींद में सोए पड़े रहते हैं। एक ज़माना वो था घर के अंदर में कुरान की तिलावत होती थी। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है जिसका मफहूम है, अपने घरों को अल्लाह के ज़िक्र से मुनव्वर किया करो, अपने घरों में कुरान की तिलावत को ज़िंदा किया करो। तो जिन घरों में अल्लाह का ज़िक्र होता है और जिन घरों में कुरान की तिलावत होती है, आसमान वाले फरिश्तों के नज़दीक में वो घर ऐसे चमकते हैं जैसे ज़मीन वालों के लिए आसमान में सितारे चमकते हैं। हाँ, अगर अपने आप को चमकदार बनाना है, लाइटिंग से चमकदार नहीं बनेंगे, अल्लाह के वहाँ तो हम चमकदार अल्लाह के ज़िक्र से बनेंगे, नमाजों की कसरत से बनेंगे, कुरान की तिलावत से बनेंगे। घर के अंदर में एक बच्ची कुरान करीम की तिलावत कर रही है, उस बच्ची की आवाज़ ने फ़ज़ैल इब्ने अय्याज़ को वही दीवार के बीच में रोक दिया, और कुरान की तिलावत करते करते उस बच्ची की आवाज़ ये कान में पड़ी, अलम यअने लिल्लज़ीन आमनू अन तख़्शअ क़ुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह, क्या ईमान वालों के लिए अभी वो वक्त नहीं आया कि उनके दिल अल्लाह की याद के लिए नरम हो जाए। मेरी माओ बहनों, हम भी सोचे, दुनिया में ऐसे हालात हैं, कैसे कैसे हालात है, पूरी दुनिया में आलम इस्लाम परेशान है, जहां देखो वहां मुसलमान जबूहाली का शिकार है, परेशानियों का शिकार है, जिल्लत में पड़ा हुआ है, दिन ब दिन जिल्लतें छाई चली जा रही है, इसके बावजूद हमारी गफलत की नींद नहीं उड़ती। हमारी आंखें तो खुली हुई है लेकिन हमारे दिल की आंखों पर पर्दा पड़ा हुआ है। कुरान करीम ये कहता है, लहुम कुलूबुन ला यफ़क़हून बिहा वलहुम आयुनुन
ला युबसिरून बिहा वलहुम आदानुन ला यस्मऊन बिहा फइन्नहा ला तअमल अबसार वलाकिन तअमल कुलूबुल लती फिस्सुदूर। इनके दिल है लेकिन समझने की ताकत नहीं है, इनके कान है लेकिन सुनने की ताकत नहीं है, गोया दीन की बात सुनने का उनके अंदर में मिजाज ही नहीं है। हाँ, दुनिया की बातें सुने या सुनाई जाए घंटों सुनते रहते हैं, लेकिन जब दीन की बात का मौका आए तो शैतान तरह तरह के ख्याल डालकर आराम के अंदर में डाल देता है और घर के कामकाज में डाल देता है और बहुत बड़ी नेमत से महरूम कर देता है। अल्लाह फरमाते हैं इनकी आंखें हैं लेकिन इबरत की आंखें नहीं है। बात ये है, ये अपने आंखों के अंधे नहीं है, इनके दिल अंधे हो चुके हैं जो इनके सीनों के अंदर में है। हाँ, यही वो अंधापन था जिसने अबू जहल को अंधा कर दिया, ये वो अंधापन था जिसने अबू लहब को अंधा कर दिया, ये वो अंधापन था जिसने उतबा और शैबा को अंधा कर दिया, ये वो दिल का अंधापन था जिसने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के मक्का के उन बेईमानों को जिनकी बेईमानी पर मौत हो गई उनको अंधा कर दिया। हालाँकि वो ज़माना खैरुल कुरून का ज़माना था, वो ज़माना अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वसलाम के वजूद मसूद का जमाना था। आप अलैहि सलातु वसलाम दुनिया में मौजूद थे, कुरान उतर रहा था, जिब्राइल आ रहे थे, बरकतें जाहिर हो रही थी और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाबरकत जात मौजूद थी। इसके बावजूद इनके दिल के अंधेपन ने इनको अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वसलाम का दीन कबूल करने से और दीन की बात सुनने और समझने से महरूम कर दिया। अल्लाह ताला ऐसी महरूमी से हमारी और पूरी उम्मत मुस्लिमा की पूरी पूरी हिफाजत फरमाए। फुज़ैल इब्न अय्याज़ रहमतुल्लाह अलैह डाका डालने के लिए गए हुए हैं लेकिन घर में से कुरान की तिलावत की आवाज़ आई। इस आयत का मफहूम ये है, क्या ईमान वालों के लिए अभी वो वक्त नहीं आया कि ईमान वालों के दिल अल्लाह के हुक्म पर चलने के लिए, अल्लाह की याद के लिए नरम हो जाए? बस इतनी आयत का सुनना था, कानों के रास्ते से ये आयत दिल में उतर गई। वो घड़ी मुकद्दर की हिदायत की घड़ी थी, अल्लाह ताला ने दिल के दरवाज़ों को खोल दिया, हिदायत को अल्लाह ने अंदर में उतार दिया, दिल के अंधेपन को ख़त्म कर दिया और फौरन नीचे उतर गए और अपनी तलवार तोड़ दी और कहने लगे, हाँ हाँ आ गया, वो वक्त आ गया, वो वक्त आ गया। अपने साथियों के पास गए जो टोली इंतज़ार में थी कि फुज़ैल अभी डाका डालकर आएगा, सामान लेकर आएगा, हम सामान तकसीम करेंगे, माल लेकर घरों को जाएँगे। फुज़ैल इब्न अय्याज़ रहमतुल्लाह अलैह अपने साथियों के पास गए, अपनी तलवार तोड़ दी। साथियों ने कहा, फुज़ैल तुम्हें क्या हो गया है? कहने लगे, आज तक मैं महजूर था, मैं अल्लाह से दूर था, मैंने आज तौबा कर ली। साथियों ने कहा, अगर तुमने तौबा कर ली तो हम भी तौबा करते हैं। और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने उनको अपना नेक बंदा बना दिया, विलायत के रास्ते पर डाल दिया और दुनिया में वलियों का सरदार बना दिया। मेरी माओ बहनों, दीन की बातों का कहना सुनना इसलिए होता है ताकि हमारे अंदर में दिल की आंखें अल्लाह ताला हमारी खोल दे, हम दुनिया में रहते हुए अपनी आखिरत की तैयारी करने वाले बन जाए। दुनिया में अल्लाह ताला ने हमेशा के लिए हमें नहीं भेजा, कल हमारा बचपन था, आज बचपन गुजर गया, नौजवानी आ गई, नौजवानी थी, नौजवानी गुजर गई, जवानी आ गई, ये जवानी भी जवानी है, रहने वाली नहीं है, बुढ़ापा आ जाएगा। जिस चमड़ी के लिए, जिस स्किन को अच्छी से अच्छी बनाने के लिए हमने दुनिया के सारे रंग रोगन लगा लिए थे, एक वक्त आएगा इस चमड़ी में झुर्रियां पड़ जाएगी, ये काले बाल सफ़ेद हो जाएंगे, ये सीधी कमर झुक जाएगी, ये दुनिया उजड़ने वाली है, उजड़ जाएगी, ये दुनिया ख़त्म होने वाली है, ख़त्म हो जाएगी। आज की सेहत और तंदुरुस्ती कल बीमारी में बदल जाएगी और आज की ज़िंदगी कल मौत में बदल जाएगी। कल मरकर हमारा जनाजा घरों से निकाला जाएगा और वीरान कब्रिस्तान के अंदर में, कब्र के घड़े में हमें डाल दिया जाएगा। हमारा दुनिया का कोई
शोबा और दुनिया की कोई चीज़ न हमारा माल फ़ायदा देगा, न हमारी बिजनेस फ़ायदा देगी और न हमारा बैंक बैलेंस फ़ायदा देगा, न हमारी ज़मीन जागीर फ़ायदा देगी और न हमारा सोना चांदी का जेवर फ़ायदा देगा। बल्कि अगर सोने चांदी के जेवर की अगर हमने ज़कात नहीं निकाली और सोने चांदी की चमक दमक ने हमें दुनिया को जमा करने पर मजबूर कर लिया और हमने अल्लाह के हुक्म को पूरा न किया। रिवायत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, कब्र में लिटाए जाने के बाद वो सोना चांदी सांप की शक्ल में उस मुर्दे के पास आएगा, उसके गले में लिपट जाएगा, उसके मुंह में डंक मारेगा और ये कहेगा, अना कंजुकी अना मालुकी, मैं तेरा खजाना हूं, मैं तेरा माल हूं। मेरी माओ बहनों, अल्लाह ने हमारी कामयाबी माल जमा करने में, सोने चांदी के जेवरों से अपने आप को ढालने में, संवारने और बनाने में, अपने आप को अच्छे से अच्छे कपड़ों के चक्कर में लगाने में हमारी कामयाबी नहीं रखी। अगर अच्छे अच्छे कपड़ों में कामयाबी होती तो अल्लाह ताला अपने प्यारे नबी अलैहिस्सलाम को अच्छे से अच्छे और किस्म किस्म के जोड़े और जन्नत के जोड़े अल्लाह ताला अपने प्यारे नबी अलैहिस्सलाम को देता और नबी अलैहिस्सलाम के घराने में रहने वाली आपकी साहबजादियों को और आपकी अजवाज मुतहरात हमारी माओ को देता। लेकिन अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की साहबजादियों में सबसे ज्यादा ऊंचा दर्जा रखने वाली, जिनको अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने जन्नती औरतों का सरदार बताया है, सैयदा फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा के घर का ये आलम है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम एक मरतबा सैयदा फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा के घर में तशरीफ ले गए तो आपने दरवाजे पर दस्तक दी, बेल बजाई, दस्तक दी, फरमाया, बेटी फातिमा मैं घर में आना चाहता हूं और मेरे साथ एक सहाबी इमरान इब्ने हुसैन है, आप मैं घर में आ सकता हूं? तो बेटी फरमाती है, आप अलैहिस्सलाम की बेटी सैयदा फातिमा फरमाती है, नहीं नहीं अब्बा जान, इस वक्त आप मेरे घर में ना आओ, इसलिए कि मेरा परा पूरा बदन छुपाने के लिए मेरे पास पूरा कपड़ा नहीं है। कौन है? आज हमारे जोड़ों का आलम देखे, खाला के का वहाँ जाड़े का जोड़ा अलग है, शादी का जोड़ा अलग है, वलीमे का जोड़ा अलग है, पहली ईद का जोड़ा अलग है, दूसरी ईद का जोड़ा अलग है, मेहमान बनकर जाने का जोड़ा अलग है, कोई हमारे यहाँ आ जाए तो उसका जोड़ा अलग है। पता नहीं किन किन जोड़ों के अंदर में चक्कर में हम फंसे हुए हैं। इसी उलझन ने हमें अल्लाह से दूर कर दिया, आखिरत से गाफिल कर दिया। वो जन्नती औरतों की सरदार सैयदा फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती है, अब्बा जान इस वक्त में आप मेरे घर में ना आए, मेरे पास मेरा पूरा बदन छुपाने के लिए मेरे पास कपड़ा पूरा नहीं है। आप अलैहिस्सलाम ने अपनी चादर मुबारक दी और फरमाया, बेटी इससे पर्दा कर लो। घर में तशरीफ ले गए तो आपने अपनी साहबजादी का यह हाल देखा, आंखें अंदर में गड़ गई थी, बदन बुखार से तप रहा था, पेट कमर से लगा हुआ था, बदन के अंदर में बुखार था। आपने अपनी बेटी की खैरियत मालूम की, बेटी तुम्हारा क्या हाल है, क्या खैरियत है? कहने लगी, असकामुन औजाउन, अब्बा जान पहले तो बीमारियां बीमारियां थी, अब तो दुख भूख भी है और दुख भी है, बीमारियां भी है और ये हालात है। और यूं कहकर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की साहबजादी की आंखों में आंसू भर आए। आप अलैहिस्सलाम जो ओहद के मैदान में आंखों से आंसू नहीं बहाए थे, ताइफ में पत्थर का आंसू नहीं बहाए थे, अपनी बेटी की हालत को देखकर आंखों में आंसू भर लाए। फरमाया, ये नहीं फरमाया, अपने दामाद से ये नहीं कहा, अली तुम कमाते नहीं हो, घर की खबर नहीं लेते, आपने ये नहीं फरमाया, बल्कि ये फरमाया, बेटी अमा तर्ज़ैनी अन तकूनी सैयदत निसा अहलिल जन्ना, क्या तू इस बात पर राजी नहीं है कि अल्लाह तुझे इस तकलीफ के बदले में जन्नत की औरतों का सरदार बनाएगा? मेरी माओ बहनों, असल जिंदगी आखिरत की है, दुनिया के मज़े चंद दिनों के मज़े हैं, एक दिन का मज़ा, दो दिन का मज़ा, परसों होते होते वो मज़ा फीका हो जाएगा, मज़ा किरकिरा हो जाएगा। दुनिया के दुख को न दवाम है
और दुनिया के सुख को नदवाम है। ये दुख आया है कल चला जाएगा, ये सुख आया है कल ख़त्म हो जाएगा। दुनिया आनी जानी है, दुनिया ख़त्म होने वाली है। असल ज़िंदगी मौत के बाद की आखिरत की ज़िंदगी है। जिसने अपनी मौत के बाद की ज़िंदगी को संवारने के लिए, बनाने के लिए आमाल की पूंजी जमा कर ली, आमाल का ज़खीरा जमा कर लिया, अपनी मौत को याद करते करते अपनी मौत से पहले पहले मरने की तैयारी कर ली, मेरी कब्र जन्नत का बाग कैसे बन जाए, मेरी हशर के अंदर में मैं रुसवाई से कैसे बच जाऊं, और हशर के मैदान में अल्लाह अपने अर्श का साया मुझे कैसे नसीब फरमा दे, और पुल सिरात पर अल्लाह मुझे बिजली की तरह कैसे पार कर दे, और अल्लाह मुझे जहन्नम से बचाकर जन्नत में कैसे दाखिल फरमा दे। इसकी तैयारी का मौका अल्लाह ताला ने दुनिया में दिया है। हाँ, और इसके लिए तो वो रास्ता अपनाना पड़ेगा जो रास्ता प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने अपने घराने में जिसको ज़िंदा किया था। हाँ, जो कुछ अल्लाह ने जान दी है इस जान को अल्लाह की बंदगी पर खर्च करने वाले बने, अपने आप को अल्लाह के हुक्म पर कुर्बान करने वाले बने, अल्लाह के हुक्म के लिए अपना सब कुछ कुर्बान करे, अपनी मर्ज़ी कुर्बान करे, अपना सब कुछ कुर्बान करे। अल्लाह ने नमाज का हुक्म दिया, अल्लाह ने ज़कात का हुक्म दिया, अल्लाह ने मालदार है तो हज का हुक्म दिया, अल्लाह ने माँ बाप के साथ नेकी के बर्ताव का हुक्म दिया, अल्लाह ने बीवी आया है तो शोहर की खिदमत करने का हुक्म दिया। ये सारे अहकाम अल्लाह ताला के हैं। अल्लाह ताला ने औरत बनाया है तो औरत को पर्दे में रहने का हुक्म दिया, बल्कि पर्दे में भी सबसे बड़ा पर्दा ये है जिसका हुक्म अल्लाह ने अपने प्यारे नबी अलैहिस्सलाम के घराने में रहने वाली अज़वाज मुतहरात हमारी माएँ, अल्लाह ताला ने इनको खास तौर पर हुक्म देते हुए उम्मत की तमाम माओ बहनों को हुक्म दिया, वकर नफी बुयूतिकुन वला तबर जना तबरुजल जाहिलियतिल उला। अपने आप को घरों में गड़ी रखो। औरत का सबसे बेहतरीन पर्दा और पर्दे का सबसे अव्वल दर्जा यह है कि औरत का हुलिया भी किसी को पता न चले कि ये औरत मोटी जाड़ी है, या ये औरत दुबली है, ये औरत लंबी है, या ये औरत टूकी है। किसी को हमारे हुलिये का पता न चले कि इस घर में कोई औरत रहती है। इसलिए किसी ज़रूरत से भी अपने आप को घर से बाहर न निकाला जाए, बल्कि घर के मर्दों के ज़रिए से अपनी ज़रूरत को पूरा करवाया जाए। औरत एक हीरे की तरह है, औरत एक सोने चांदी से के जेवर से ज़्यादा कीमती जेवर है। अल्लाह तबारक व ताला ने औरत के अंदर में हया रखी है, औरत के अंदर में पाकदामनी की सिफत रखी है। इसलिए औरत नाम छुपाने की चीज़ का है। औरत किसको कहते हैं? औरत का माना छुपाने की चीज़। दुनिया में कोई सोने चांदी के जेवर को रास्तों पर यूं ही सड़क पर चलता फिरता नहीं रखता है, बल्कि अगर सोने चांदी का कोई जेवर होता है इसको छोटी सी डिबिया में, फिर इस डिब्बी को बड़े डिब्बे में, उस बड़े डिब्बे को बड़े लोखंड के कबाट में, और लोखंड के कबाट को भी चाबी से बंद करके डबल लॉक वाला ताला लगाकर जब घर से जाना होता है तो लॉक को देख लेते हैं, ये लॉक खुला हुआ तो नहीं है। सबसे आखिरी नज़र उस कबाट पर पड़ती है। क्यों? इसलिए कि उसमें एक बड़ी कीमती चीज़ हमने रखी है। जब घर खोलकर अंदर में दाखिल होते हैं, सबसे पहली नज़र उस कबाट पर पड़ती है कि उसके अंदर में किसी ने कोई छेड़छाड़ तो नहीं की है। मेरी माओ बहनों, सोना चांदी तो अगर एक मर्तबा हाथ से चला गया मुकद्दर में होगा अल्लाह दोबारा दे देंगे, लेकिन औरत की इज्जत अगर ख़त्म हो गई, औरत की इज्जत चली गई, दुनिया में उसकी इज्जत को दोबारा पैदा नहीं किया जा सकता, इज्जत बनाई नहीं जा सकती। इसलिए कुरान करीम ने ये हुक्म दिया है, वकर नफी बुयूतिकुन वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल उला। औरतों से कहो कि वो अपने घरों में गड़ी रहे। जहालत के ज़माने में जैसे बन सवर कर औरतें बाजारों में निकला करती थी, मुसलमान औरत का काम ये नहीं है नादान औरतों की तरह बन सवर कर बाजार में निकले, अपने बालों को सवार कर, अपने कपड़ों को सवार कर, बगैर बुरके के, बगैर ज़रूरत के बाज़ार में अटकते मटकते हुए बाज़ारों में चले। ये मुसलमान औरतों के लिए किसी हाल में जेब नहीं देता है।
ये शोभता नहीं है मुसलमान औरत को। मुसलमान औरत के रहने को अल्लाह कुरान में बताते हैं, मुसलमान औरत के चलने को अल्लाह कुरान में बताते हैं, मुसलमान औरत के बात करने को अल्लाह कुरान में बताते हैं। अल्लाह कुरान में ये फरमाते हैं, वला यज़रिबन बिअर्जुलिहिन्न लियुअलम मा युख्फीन मिन ज़ीनतिहिन्न। औरतों से कह दो जब जमीन पर चले तो अपनी एड़ी जोर से मार कर न चले कि अगर उनके बदन उनके पैरों में पाजेब पहना हुआ है, तोड़िया पहनी हुई है, उसमें घुघरिया लगी हुई है, तो बदन को अपने पांव को जमीन पर जोर से मारेंगी तो घुघरिया बजेगी, उनका पाजेब बजेगा। किसी शैतानी आदमी का दिल, शैतानी मर्द का दिल, शैतान उसको उस औरत की तरफ माइल करेगा। अल्लाह ताला हमारी इससे हिफाजत फरमाए। आज इस जमाने में बातिल ने औरत को मुसावात का नशा पिलाकर और बराबरी का नशा पिलाकर, मर्द और औरत एक ही तरह है, मर्दों के जैसे हुकूक है वैसे औरतों के हुकूक है, इस बात का नशा पिलाकर औरतों को बाजारों में खड़ा कर दिया, औरतों को सरकारी नौकरियों पर खड़ा कर दिया, औरतों को घरों से निकालकर बाजारों में निकाल दिया, जिसके नतीजे में आज अच्छी औलाद की परवरिश माँ बाप के हाथ में न रही। बाप भी नौकरी के लिए जा रहा है, माँ भी नौकरी के लिए जा रही है और बच्चे दूसरों के पास परवरिश पाते हैं। हमारे बच्चों में विलायत के औसाफ कैसे पैदा होंगे? हमारे बच्चे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी के पीछे चलने वाले कैसे बनेंगे? हमारे बच्चे ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह की तरह कैसे बनेंगे? हमारे बच्चे ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की तरह कैसे बनेंगे? जिन बच्चों को कभी बाप की शफकत नहीं मिली, जिन बच्चों की जिंदगी पर माँ की तरबियत का असर नहीं हुआ। मेरी माओ बहनों, एक ज़माना था प्यारे नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने में, सहाबा-ए-किराम मर्द अल्लाह के दीन के तकाज़ों पर बाहर चले जाते थे, लेकिन अपने घरों में तालीम का हलका कायम किया था, अपने घरों में नमाज को कायम किया था, अपने घरों को कब्रिस्तान की तरह वीरान नहीं किया था, घरों में अल्लाह का जिक्र होता था, घरों में तालीम के हलके लगते थे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास जो कुछ सिखा कर मर्द आते थे अपने घरों में औरतों को सिखाते थे, और मर्दों की गैर हाजिरी में औरतें अपने बच्चों की तरबियत करती थी, और उस तरबियत का नतीजा यह था कि छोटे छोटे 12-12 साल के बच्चे, 13-13 साल के बच्चे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जंगों में जाने के लिए, जिहाद में जाने के लिए सहाबाए किराम तैयार रहते थे और अपने पंजों के बल खड़े होकर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से ये फरमाते थे, अय अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम, मैं बड़ा हो गया हूँ, देखो मैं कितना बड़ा हूँ, मुझे अल्लाह के रास्ते में ले जाओ। मेरी माओ बहनों, वो 40 दिन चिल्ला 4 महीने की बात नहीं थी, वो तो जान हथेली पर लेकर जाना होता था। अल्लाह के रास्ते में गए हैं, पता नहीं गाजी बनकर वापस आते हैं या शहीद बनकर अल्लाह के प्यारे हो जाते हैं, लेकिन मरने की तमन्ना, अपनी जान को अल्लाह की निस्बत पर कुर्बान करने की तमन्ना, ये घर की तरबियत और घर की तालीम के नतीजे में होती थी। अल्लाह करे आज हमारे घरों में तालीम के हलकों के जरिए से हम अपने बच्चों की दीनी तरबियत करने वाले बने। वरना अगर हमने दुनिया की देखा देखी नादान इंसानों की तरह अगर हमारी माओ बहनों ने भी घरों को छोड़ दिया, घरों से निकल गई और अपने आप का मेकअप करके और अपने आप को बना सवार कर दुनिया में चलने वाली बनी, प्यारे नबी अलैहिस्सलाम का इरशाद है, जब औरत घर से निकलती है शैतान उसके पीछे लग जाता है और रास्ते में खड़े हुए मर्दों से कहता है, इसको देखो, इसको देखो, इसको देखो, और मर्दों को लुभाई हुई लालची नज़रों से औरत की तरफ नजरें कराने पर शैतान तरगीब देता है। और एक रिवायत में फरमाया, जो औरत खुशबू लगाकर, परफ्यूम लगाकर घर से बाहर निकलती है, बाजारों में जाती है या किसी जगह जाती है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया वो औरत ऐसी और वैसी है, यानी बदकार है। मेरी माओ बहनों, माफ करना, आज इस जमाने ने, मॉडर्न जमाने ने हमें इस्लाम के रुख से, हमें शरीयत के रास्ते से
हटा दिया। अल्लाह के प्यारे नबी अलैहि सल्लतु वसलाम ने आज से 1400 साल पहले फरमाया था, एक ज़माना आएगा दुनिया में नादान औरतें जिनकी अक्लों पर पत्थर पड़े हुए होंगे, जिनके दिलों पर गफलत का पर्दा छाया हुआ होगा, जिनके दिल की आंखें बंद हो चुकी होगी, दुनिया की चमक दमक ने उनकी आंखों को खैरा कर दिया होगा। ऐसी नादान औरतें दुनिया में कासियातिन आरियातिन माइलातिन मुमिलात रुउसुहुन्न कअस्नमतिल बुख्त, रिवायत में फरमाया ऐसी औरतें जो कपड़ा पहने हुई होगी फिर भी बरहना नास्तर होगी, गोया उन्होंने कोई कपड़ा पहना ही नहीं है। उलमा इस रिवायत के बारे में फरमाते हैं, यानी इतना बारीक कपड़ा पहना होगा जिस बारीक कपड़े में उनका बदन पूरा का पूरा नज़र आता होगा, इनके बदन की मोटाई दुबलाई पतलाई ये सारी नज़र आती होगी, यानी बदन कपड़े में से नज़र आता होगा, या कपड़ा तो मोटा है लेकिन इतना चुस्त है कि बदन का सारा आकार नजर आता होगा, अगर ऐसे कपड़े पहने हैं। और ये औरतें लोगों मर्दों की तरफ माइल होने वाली है और मर्दों की नजरों को अपनी तरफ माइल करने वाली है, उनके सरों पर ऐसे चुट्टे बंधे हुए हैं गोया कि उनके सर बुख्ती ऊंट के कोहान की तरह बने हुए हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी सच्ची जबान से खबर दी है, ऐसी औरतें जन्नत में जाना तो दूर की बात है, जन्नत की खुशबू वो भी नहीं सूंघ सकेगी। मेरी माओ बहनों अपनी नादानी पर तोबा करने वाले बने, हमारी बच्चियों को आखरत समझाने वाले बने, अल्लाह के नबी के इरशादात समझाकर अपने घरों में तालीम के हलके कायम करके हमारी बच्चियों को दीन की समझ पैदा हो जाए इसलिए उनको समझाने वाले बने। दुनिया की चंद रोज़ा रौनक को, दुनिया की चंद रोज़ा जिंदगी के अंदर में शैतान का कहा मानकर क्यों अपनी आखरत बर्बाद करते हैं, क्यों अल्लाह को नाराज़ करते हैं, क्यों अल्लाह के रसूल को नाराज़ करते हैं? अगर इसी हाल में अल्लाह नाराज हो गया अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के तरीकों पर न चलने की वजह से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम नाराज हो गए, और इसी नाराजगी की हालत में अचानक अगर मौत आ गई, अचानक अल्लाह की पकड़ आ गई, तो हमारे लिए अल्लाह के आजाब से बचने का कोई रास्ता नहीं होगा। आज अल्लाह ने मौका दिया है अपनी पिछली जिंदगी पर नदामत के साथ पछतावा करके सच्ची तोबा करने वाले बने। अल्लाह का हुक्म हर हाल में मानना है, हर हाल में मानना है, हमारा जी चाहे तो भी मानना है, जी न चाहे तो भी मानना है। जैसे हमारी माएँ अपने अपने शोहरों का कहना मानती है, शोहरों के मिजाज के मुताबिक उनके मंशा के मुताबिक अपने आप को चलाती है, तो शोहर की नज़र में वो बीवी वफादार होती है, शोहर की नज़र में वो बीवी वफादार होती है, शोहर के दिल में उसका एक मकाम होता है, उसके बीमार हो जाने पर शोहर का दिल तिलमिला जाता है, कभी इधर जाता है कभी उधर जाता है, कभी मेहसाना ले जाता है कभी अहमदाबाद ले जाता है, जरूरत पड़ी बंबई ले जाता है। मेरी बीवी बीमार हो गई, मेरी माओ बहनों अगर हम अल्लाह का कहा मानकर चलने वाले बनेंगे, आसमान हमारी मुवाफ़क़त करेगा, बारिशें हमारी दुआओं पर अल्लाह बरसाएंगे, बारिशें हमारी दुआओं पर अल्लाह रोकेंगे, दुनिया में दुनिया का निज़ाम अल्लाह ताला हमारी दुआओं से बदलते रहेंगे। जब अल्लाह के बंदे अल्लाह की बंदियां दुनिया में अल्लाह का कहा मानकर चलने वाली बनेगी, तो अल्लाह ताला दुनिया के तकवीनी निज़ाम को अपने बंदों की दुआओं के ताबे बना देंगे। आज अल्लाह तबारक व ताला ने हमें इसका मौका दिया है, हमें दावत व तबलीग की मेहनत के ज़रिए से इस बात का मौका फराहम किया है, इस रास्ते को हमारे लिए आसान किया है ताकि अल्लाह के बंदे अल्लाह के रास्तों में जाए, चार चार महीने के लिए जाए। घरों में रहने वाली इनकी बीवियाँ इनकी बेटियाँ इनकी माएँ इनकी बहनें इनका सामान तैयार करके इनको अल्लाह के रास्ते में भेजे, जैसे 1400 साल पहले सहाबाए किराम के मर्दों को अल्लाह के रास्ते में रवाना करने के लिए सहाबाए किराम की बेटियाँ भी बीवियाँ भी उनकी माएँ भी इनके बच्चे भी इनकी बच्चियाँ भी इनके दिलों में शौक होता था, हमारा शोहर अल्लाह के रास्ते में जाए, हमारा बेटा अल्लाह के रास्ते में जाए, हमारा भाई अल्लाह के रास्ते में जाए। इसके लिए
जो कुछ बन पड़ता था अपने आप को इसके लिए कुर्बान करती थी। वो सैयदा अस्मा रदी अल्लाह ताला अन्हा प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बीवी आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा की बहन है, अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हा की बेटी है। बुढ़ापे के ज़माने में इनके बेटे अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर रदी अल्लाह ताला अन्हा मक्का पर हमला हो रहा था और हज्जाज से मुकाबले की नौबत आई थी। अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर रदी अल्लाह ताला अन्हा को से मुकाबला हो रहा था। अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर रदी अल्लाह ताला अन्हा अपनी 100 साल की बूढ़ी माँ को मिलने के लिए आए और माँ से यूं कहा, उस वक्त अस्मा रदी अल्लाह ताला अन्हा नाबीना हो चुकी थी, आंखों से दिखाई नहीं देता था। कहने लगे, अम्मी जान मैं अल्लाह के रास्ते में जा रहा हूँ और मेरे दिल में ये है कि मैं आज शहीद हो जाऊँगा, माँ मुझसे मिल लो, अपने सीने से मुझे लगा लो। माँ ने अपने करीब किया, अपने सीने से लगाया। जब हाथ अपने बेटे अब्दुल्ला को के बदन पर लगा और सीने से लगाया तो माँ ने कहा, बेटे एक तरफ तुम्हें शहादत की तमन्ना है और तुमने ये बदन पर क्या पहन रखा है, ये ज़ेरा उतार दो। ज़ेरा क्यों पहनी है, जब शहादत की तमन्ना है निकलो अल्लाह के रास्ते में, अल्लाह के रास्ते में शहादत के दर्जे को हासिल करने के लिए निकलो, निकालो ज़ेरा। अम्मी जान ज़ेरा इसलिए पहनी है ताकि दुश्मन मुझ पर काबू पाने के बाद मेरे हाथ पैर के टुकड़े न कर ले, मुसला न कर दे। अम्मी जान ने कहा, बेटा जिस बकरे के गले पर छुरी फेर दी जाती है उस बकरे को ये खतरा नहीं होता कि मेरा कीमा बनाया जाएगा, मेरी बोटी बोटी अलग की जाएगी। अगर दिल में शहादत की तमन्ना है निकलो बग़ैर ज़रा के अल्लाह के रास्ते में, और गए अल्लाह के रास्ते में और शहीद हो गए। इनकी लाश को ऊपर फांसी पर लटका दिया गया। हजरत अस्मा रदी अल्लाह ताला अन्हा को पता चला, एक दिन दो दिन तीन दिन गुजर गए, अस्मा रदी अल्लाह ताला ने फरमाती है, अरे इस शहसवार के उतरने का अभी वक्त नहीं आया, 100-100 साल की माओं ने अपने जवान जवान बेटों की जुदाइयों को बर्दाश्त किया है, अपने शोहरों को अल्लाह के रास्ते में भेजने के लिए घर की बीवी ये ताना दे रही है, मैं तो समझती हूँ कि तुम वापस लौट के आ जाओगे। और इस ताने ने अम्र इब्ने जमूह रदी अल्लाह ताला को इस दुआ के मांगने पर मजबूर कर दिया और ये कहकर अल्लाह के रास्ते में निकले, अल्लाहुम्मा ला तरुद्दनी इला अहली, अल्लाह मुझे मरने के बाद घर वापस न लौटाइयो, मुझे घर वापस न लौटाइयो। यहां तक कि ओहद के मैदान में शहीद हो गए। बीवी को पता चला, मैदान में गई, अपने शौहर की नाश को ऊंट पर रखकर मदीने में लाने का फैसला किया, लेकिन ऊंट नहीं चल रहा था। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इस ऊंट को अल्लाह की तरफ से यह हुक्म है, उनको वहीं पर दफन कर दिया गया। मेरी माओ बहनों, अपने घर के खर्चे कम करो, घर के खर्चे कम करो, थोड़ी सी रोजी पर कनाअत करो, कुछ पैसा जमा करके अपने घर वालों को दो, अपने बेटों को दो। जाओ बेटा तुम अल्लाह के रास्ते में 4 महीने अल्लाह के रास्ते में जाओ, तुम्हारे 4 महीने अल्लाह के रास्ते पर जाने पर घर में अगर चटनी रोटी खानी पड़ेगी, हम चटनी रोटी खाकर दुनिया की जिंदगी को गवारा कर लेंगे, लेकिन तुम अल्लाह के रास्ते में जाओगे, अल्लाह के रास्ते में जाकर मस्जिद की चटाइयों पर सोओगे, सर्दियों गर्मियों को बर्दाश्त करोगे, सूखा रूखा खाओगे, कच्चा पक्का खाओगे, तुम्हारे इस मुजाहदे पर अल्लाह ताला आलम के अंदर में हिदायत को फैलाएगा। इसलिए मेरी माओ बहनों, इस वक्त में तकाजा है, अल्लाह के दीन की मेहनतें हो रही है। हमारे ज़िले में पिछले 3 साल से ज़िले का कोई बड़ा इज्तिमा नहीं हुआ था, आज अभी इस वक्त में दिसंबर के इसी महीने में 20-21-22 तारीख दिसंबर की कमालपुर के अंदर में इज्तिमा है। इस इज्तिमा की कामयाबी के लिए अल्लाह ताला से दुआएं भी करनी है और हमारी हर मस्जिद से जमातें बन बन कर अल्लाह के रास्ते में निकल जाए, इसके लिए मेहनतें करनी है, अपने घर के मर्दों को तैयार करना है, इसके लिए सदका देना है, इसके लिए अल्लाह के लिए अल्लाह से दुआएं करनी है। जैसे डीसा में इज्तिमा हुआ था तो तुम्हारी कुर्बानियाँ कहाँ कहाँ की रहने वाली, पता नहीं गोधरा में रहने वाली डीसा की खातून है और वो रोज़ा रखकर अल्लाह से दुआएं मांग रही है। शोहर ने पूछा, आज कैसा रोज़ा है कि तुम्हें पता नहीं है, हमारे डीसा में इज्तिमा होने जा रहा है, उस इज्तिमा की कामयाबी के लिए दुआएं करती हूँ।
मेरी माओ बहनों, पता नहीं तुम्हारी जैसी तहज्जुद में उठकर नमाजों के बाद अल्लाह के सामने अपने दामन फैलाकर, अपनी झोलियां फैलाकर अल्लाह से मांगने वाली कितनी बंदियां होगी, जिनके आंसुओं के कतरे की लाज रखकर अल्लाह ताला ने हमारी बका का फैसला किया, जिसकी लाज रखकर अल्लाह ताला ने हमारे यहाँ नमाजों का सिलसिला चलाया, पढ़ने पढ़ाने का सिलसिला चलाया, तालीम व तालुम का सिलसिला चलाया, और ये इज्तिमाआत इसी की देन है। अल्लाह करे हमारी माओ बहनों की कुर्बानियां अपने घरों में वजूद में आए, तीन तीन दिन की जमातें बना बना कर अपने महरमों के साथ, अपने शोहर के साथ, अपने बाप के साथ, अपने भाई के साथ अल्लाह के रास्ते में निकलने की अपनी तरतीब बनाए, और चालीस दिन चार चार महीना हमारे घर के मर्दों की तरतीबें बना बना कर इनको अल्लाह के रास्ते में भेजने की तरतीबें बनाए। हमारे डीसा की कोई मस्जिद, जूना डीसा या नया डीसा, उसकी कोई मस्जिद ऐसी बाकी न रहे जिस मस्जिद से कम एक जमात, 10-12 मर्दों की एक जमात अल्लाह के रास्ते में न निकले। इसके लिए अगर हमारी माएँ बहनें अपने घरों में तटस्थ हो जाएगी, पक्का अज़्म कर लेगी, घरों में इसकी आवाज़ लगाएगी, तो अल्लाह ताला तुम्हारी आवाज़ के अंदर में अल्लाह ताला असर पैदा करेगा, और अल्लाह ताला तुम्हारी इस बुलंद हिम्मती के नतीजे में जमातों का बनना आसान हो जाएगा। घर के मर्दों के लिए सबसे बड़ा भार, सबसे बड़ा बोझ ये होता है, मौल साहब मैं तो तैयार हूँ, पर घर का खर्चा और जमात में जाने का खर्चा और घर वालों को अकेला छोड़कर कैसे जाऊं? अगर हमारे घर की माएँ बहनें अगर इनको हिम्मत दिलाएगी तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमारे घरों में ऐसे ही मदद और ऐसे ही बरकतें उतारेंगे जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के दीन की मेहनत के लिए गए, और इनके पीछे अल्लाह ताला ने हज़रत हाजरा की और हज़रत इस्माइल की मदद फरमाई और उनके लिए बरकतों के दरवाजे खोले और जमजम का पानी अल्लाह ताला ने जारी फरमाया, वैसी बरकतें अल्लाह ताला हमारे लिए भी खोलेंगे। इसके लिए मेरी माओ बहनों अपने अपने घरों में इसकी तरतीबें बनानी है, और इसके साथ साथ ये कोशिश करनी है हमारे घरों में हम माए बहनें अव्वल वक्त में फ़र्ज नमाज के पढ़ने का एहतिमाम करें, नमाज में टाल मटोल न करें। मेरी माओ बहनों अगर तुम्हें नमाज पढ़ता तुम्हारी औलादें देखेगी तो तुम्हारी औलाद भी इसकी नकल उतारने वाली बनेगी। अगर तुम्हारी औलाद ने तुमको मोबाइल में स्क्रीन पर किसी के नाच गाने को देखते हुए देख लिया तो तुम्हारे बच्चे भी यही सीखेंगे। इसलिए हमारी माओ बहनों से ये दरख्वास्त है कि हमारी माए बहनें अपने घरों में नमाज का अपने आप को आदि बनाए, रोज़ाना कुरान पाक की तिलावत करे। आजकल हमारे मदरसों में सारी ही बच्चियां पढ़ी लिखी होती है, घरों में कम से कम रोज़ाना आधा पारा एक पारा कुरान की तिलावत का एहतिमाम करे, रोज़ाना अल्लाह के जिक्र का एहतिमाम करे, सुबह शाम असर के बाद फजर के बाद मुसल्ले पर बैठकर तीसरा कलमा दुरूद पाक इस्तिग़फ़ार की तस्बीह 100-100 मरतबा पढ़ लिया करे। रोज़ाना एहतिमाम से पढ़ेंगे 15-20 मिनट आधा घंटा हमारा लगेगा, लेकिन अल्लाह ताला हमारे जिक्र के नतीजे में हमारे घरों को रोशन करेंगे, भूत पलीत हमारे घरों से निकल जाएंगे और रहमत के फरिश्ते हमारे घरों में आएंगे। हमारे घर के तमाम अफराद को जमा करके किसी वक्त में तालीम का हलका कायम करके फजाइल की तालीम के साथ साथ हमारे बच्चों की तरबियत का कोई ऐसा माकूल निज़ाम बनाया जाए ताकि हमारे बच्चों की ज़िंदगी में अल्लाह के अहकाम की अज़मत आ जाए और प्यारे नबी अलैहिस्सलाम के प्यारे तरीक़े की अज़मत आ जाए। हमारे बच्चों के बदन पर गैरों का लिबास न हो, हमारे बच्चों के बदन पर इस्लामी लिबास हो, हमारे बच्चों के बदन पर इस्लामी लिबास की मोहब्बत उनके दिल में पैदा करो। अगर स्कूल की वजह से ऐसा यूनिफॉर्म पहनाना पड़ता है तो उस यूनिफॉर्म की नफरत बच्चों के दिले में पैदा हो जाए, जैसे संडास के चप्पल लेकर कोई खाला फूफी के वहां नहीं जाता, हर कोई यह कहता है ये तो टॉयलेट के चप्पल है, ये पहनकर रिश्तेदारों में नहीं जाया जाता। ऐसे गलत यहूद और ईसाई के लिबास की नफरत हमारे बच्चों के दिलों में पैदा करो, ये गलत लिबास पहनकर हम मस्जिद में नहीं जाएंगे, ये गलत लिबास पहनकर घरों से बाहर नहीं निकलेंगे, ये लिबास फौरन उतार देंगे जैसे टॉयलेट के चप्पल फौरन उतार देते हैं, और अपने आप को अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम वाले प्यारे लिबास के अंदर में
मलबूस रखेंगे। आजकल उलमा जो लिबास पहनते हैं, हमारे बुजुर्ग जो लिबास पहनते हैं, ये सुन्नत लिबास है। सुन्नत लिबास की मोहब्बत हमारे बच्चों के दिलों में पैदा करने की कोशिश करें, और अगर इस तरीके से हमारे घरों में तरबियत का माहौल बनेगा तो अल्लाह ताला हमारे घर को इंशाल्लाह जन्नत का नमूना बनाएंगे। अल्लाह ताला हमें इन कही सुनी बातों पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। दुआ पढ़ा ले, वक्त हो चुका है। ठीक है, हमारी माए बहनें जैसे यहाँ जमा हुई है वैसे ही इक्का दुक्का होकर निकल जाए और सीधे अपने घरों पर चले जाए। यहाँ बैठकर ईरान तुरान की बातों में न लगे और रास्तों में टोलियाँ बना बना कर बातों में न लगे, सीधे अपने घरों पर जाए और अल्लाह से मांग करके जाए, ये नियत करके जाए कि जो बातें हमारे सामने अमल के लिए आई है हम इंशाल्लाह इस पर अमल करेंगे। अल्लाह ताला हम सब के जमा होने को अल्लाह ताला भी इंतहा कबूल फरमाए। माशाल्लाह डीसा वाले जब तय कर लेते हैं तो माशाल्लाह यहाँ से तीन दिन की जमातें बहुत कसरत से निकला करती है। अभी भी हमारे नया डीसा अमन पार्क की जमात हमारे बागल हल्के में चंगवाड़ा में आई हुई है। हमारे यहाँ से भी अगर हमारी माए बहनें ये तय कर लेगी, अगर घर में कोई छोटा सा बच्चा ऐसा नहीं है जिसकी हलाकत का अंदेशा हो, तो अपने घर के महरम मर्दों को तैयार करके हमारे मस्जिद की जमात के सामने पास अपने अपने महरम मर्दों के नाम पेश करके तीन तीन दिन की जमातें बनाए, थोड़ी देर यहाँ बैठकर आपस में तश्कील चलाए और फिर उसके बाद यहाँ से अमल करने की नीयत से चले। अल्लाह ताला हमें इस पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। जो बातें हमारे काम की है अल्लाह ताला उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा कर हमारे लिए मुसमेर खैरात व बरकत बनाए। मौत से पहले पहले मौत की तैयारी की तौफीक नसीब फरमाए। व आखिर दावाना अनिलहमदुल्लाह रब्बिल आलमीन। سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين।